सर्विस होने भाई, कस्टमर की कंप्लेंट थी भाई, एक मिसिंग कर रही है भाई मेरी बुलेट, बहुत ज्यादा दिक्कत कर रहा है स्टार्ट होने में भी और पिकअप भी नहीं ले रही भाई। तो अपन देखा भाई, एयर फिल्टर बॉक्स खोला तो अपन भाई यार बड़े कटी ओड मिली इसकी, ये देखो भाई यहाँ कट रही है भाई। तो इसमें का भाई धूल मिट्टी खींच गए भाई के और आगे कार्बेटर में भी जाओगी भाई। आप भाई इसने दिखावेंगे खोल के, आगे कोई दिक्कत नहीं हुई कार्बेटर वगैरह में। खोल भाई एक बार, तो अपन खोल जा भाई, यो दिखावेंगे एक बार। ये देखो भाई एयर पाइप है भाई, यहाँ कटी कटी पड़ी है टायर की, उससे कट गई भाई, टायर का अलग लगता है। तो भाई न टाइम पर चेक करा करो जब भी बाइक में कोई दिक्कत लग गए। और ये दिखाऊंगा अपना कार्बेटर की हालत है, नज़दीक में लेकर थोड़ा। ये देखो भाई कार्बेटर में भी कितना धूल मिट्टी जा रही है भाई, कार्बेटर ने भी दिखावांगे खोल का भाई, खोलेगा कार्बेटर बताऊंगा। जाम होया पड़े देखिए, बहुत जाम है भाई। तो भाई यो पिस्टन खोल लिया पानी, इसका पिस्टन भी कट रहा भाई, धूल मिट्टी ज़्यादा खींच ली भाई इसने, इसकी वजह से पिस्टन भी कट गया भाई। तो भाई इन चीज़ों का ध्यान रखा करो ताकि नुकसान ना बदे भाई, टाइम पर चेक करा करो भाई इन चीज़ों ने। धन्यवाद भाई।